जय सिया राम। ये हमारे पास एक मशीन है, जैसे देखो तो PVT 501 का ये मशीन है। और इस मशीन का मैंने ट्रांसफार्मर रिलेटेड वीडियो दे रखी है कि इसकी ट्रांसफार्मर डेड हो गई थी, तो हमने इसका ट्रांसफार्मर पूरा रिन्यू रिबैंड किया हुआ है और लगाए भी हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये कि एक और आई है कि इसका तो ट्रांसफार्मर डेड था, और दूसरा ये देखो कि इसकी ओवरलोड स्विच जो थी वो डायरेक्ट मारी हुई है। ऐसे देखो ये डायरेक्ट जंपर किया हुआ है, जिसके कारण से क्या हुआ, ट्रांसफार्मर जलने का मेन रीज़न ये हो गया कि आपकी ट्रांसफार्मर जलने का मेन रीज़न आपकी जब इधर से ट्रांजिस्टर आपकी डेड हुई तो फिर ये ओवरलोड स्विच ट्रिप ना करके डायरेक्टली आपकी ऐसे ब्रिज डायोड को उड़ाते हुए आपके ट्रांसफार्मर को लेड होगी। तो ट्रांसफार्मर तो हमने रिवाइंडिंग कर लिया हुआ है, सब कुछ क्लियर कर लिया हुआ है। ट्रांसफार्मर की वीडियो आपने नहीं देखा हो तो जरूर जाकर चेकआउट कर लेना। फ़िलहाल अब इसमें अगर हम सप्लाई देते हैं तो उस सिचुएशन में अभी देखो मैंने माइनस का वायर यहाँ से छुड़ा रखी है। ये वाली माइनस की वायर जैसे ही डायोड पे जोड़ी जा रही है तो काफ़ी ज़्यादा लोड ले रही है। हालांकि हमारी इससे करंट निकल रहा है, ट्रांसफार्मर हमारी प्रॉपर रूप से सही है, 60 वोल्ट के आसपास करंट दे रहा है। लेकिन जब इस करंट को आपको ट्रांजिस्टर के पास भेजी जा रही है तो फिर ये करंट जो है ड्रॉप कर जा रही है। कैसे कर रही है चलिए मैं आपको सपोज़ के तौर पे दिखा देता हूँ। तो जैसे देखो हम इसका ये डायोड हमारी अलग लगाई गई है, और जैसे ही इसका स्विच ऑन करते हैं तो फिर हमारी फ़ैन जो है ये चालू हो जाती है। ये पीछे के साइड से और जस्ट आपकी काम करने लग रही है। लेकिन जैसे ही इसकी प्लस हो या आपकी माइनस हो, किसी भी एक वायर को टच कराई जा रही है, ऐसे देखो तो हमारी जो सीरीज वायर की बल्ब है वो ग्लो होने लग रही है और आपका जो फ़ैन है बंद हो जा रहा है। तो आखिरकार क्या रीज़न हो सकते हैं? जैसे अभी मतलब इसको मैंने जोड़ा तो फिर अभी देखो ये धीरे धीरे ये डायोड जो है हीट होने लग रही है और आपकी सप्लाई जो है बंद हो जा रही है। तो ये सारा का सारा मेजर जो है कि आपकी ओवरलोड स्विच के कारण हुई है। तो चलिए इसको बनाने के लिए सर्वप्रथम आपको जो इसमें जितने भी ट्रांजिस्टर जो लगे हुए हैं इस सारे ट्रांजिस्टर को टेस्ट करना होगा, क्योंकि जो भी जिसकी प्रॉब्लम है सारे की सारी ट्रांजिस्टर से है। तो आपको ट्रांजिस्टर का ये बॉक्स हो जाता है, इसी में आपकी पूरी ट्रांजिस्टर डाली गई है। जैसे बात करूँ तो 6 एक साइड है, 6 एक साइड 12 की है। और ये आपका मशीन जो है आपका 501 PVT 501 का हो जाता है स्टेंजर का। तो इसको ओपन करने के लिए 4 स्क्रू रहते हैं, नीचे के साइड से ओपन कर ली जाती है। फ़िलहाल अब मैं इसकी टेस्टिंग शुरू करूँगा। तो मैं जैसे इस साइड से सर्वप्रथम मैं प्लस की साइड से टेस्ट करूँगा। तो ये आपकी प्लस की सिरा है और ये आपका ये माइनस का सिरा है। एक साइड ये माइनस का होता है, दूसरे साइड आपका प्लस का होता है। तो हम जैसे ही प्लस साइड का सिरा मतलब ओपन किया, फिर हमने एक प्रॉब्लम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं। देखना कि इसमें हमको ये प्रॉब्लम स्पष्ट रूप से देखने को मिल गई क्या। तो इसकी रेजिस्टेंस ये देखो पूरी रेजिस्टेंस इसकी ब्लास्ट कर गई है। ऐसे देख सकते हैं आपको पूरी रेजिस्टेंस इसकी फट गई है। मैं जैसे इसको थोड़ा सा प्रेस किया तो फिर आप देखो रेजिस्टेंस हमारी फट गई। ऐसे देख सकते हो आप रेजिस्टेंस हमारी फट गई है। रीज़न आपका इसी जोन में हो सकता है या आपका माइनस वाले जोन में हो सकता है। तो हमको तो अभी प्लस वाला जोन में अभी दिखा, तो इसलिए हम प्लस वाले जोन को टेस्ट कर लेते हैं। मल्टीमीटर आपको लेनी है और मल्टीमीटर को करना है ग्राउंड, और ग्राउंड मतलब आपका माइनस करना है। और ये आपका बॉडी अर्थ के साथ साथ आपको एक ट्रांजिस्टर की इसके लेग वाले को टेस्ट करते चलना है। तो देखिए यहाँ से रीड आ रही है, यहाँ से देखो माइनस आ रहे हैं, ऐसा दिखाई दे रहा होगा। देखो माइनस आ रहे हैं आपके, ये भी माइनस आ रहे हैं, ये भी माइनस आ रहे हैं। तो देखो एक साइड तो हमें कन्फर्म से भी पता लग गया कि हाँ इधर की साइड अभी हमारी डेड है। तो उसके लिए सर्वप्रथम हम जितने भी इसमें 5 वाट के जो रेजिस्टेंस लगाए गए हैं ये सारे रेजिस्टेंस को हम ओपन करेंगे, जिससे हमको आसानी और बहुत ईजी तरीके से समझ में आ पाएगी कि हाँ हमारी कौन सी जोन में प्रॉब्लम है। तो जैसे कि मेरे भाई मैंने इसको टेस्ट में 2 ट्रांजिस्टर इसके ख़राब निकले हुए, एक यहाँ से निकली है ये वाली जो कि आप देख सकते हो पूरी फुल शॉर्ट है, और दूसरा आपका एक यहाँ पे निकला हुआ है, ये देख सकते हो ये भी पूरा फुल शॉर्ट है। और बाकी के सारे जो भी हमारे ट्रांजिस्टर लगे हैं सबके सब ट्रांजिस्टर हमारा सही है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, आप कभी भी ट्रांजिस्टर ओपन करना तो रेजिस्टेंस के साथ साथ एक छोटी भी रेजिस्टेंस लगी रहती है जो कि 100 की भी लगी रहती है, 1 ओम्स का भी लगी रहती है। तो ये दोनों के दोनों रेजिस्टेंस को ओपन करना, ताकि अगर आप एक मोटे वाले रेजिस्टेंस को ओपन कर देते हो तो इससे भी आपकी ग्राउंड लेकर के आपकी जो मशीन है वो प्रॉपर रूप से वर्क नहीं करेगा। तो हमने यहाँ से देखो ये मशीन को हमने ओपन किया, हमारी मशीन अब एक साइड एक जोन से ऑन हो गई है। और जैसे ही हम ये वाली जैसे देखना ये वाली ट्रांजिस्टर को हम जैसे ही इसमें टच कराएंगे तो हमारी मशीन जो है ऑफ़ हो जाएगी। ऐसे देखो ऑफ़ हो गई, या हम ये वाली ट्रांजिस्टर को इसमें टच कराएंगे तो हमारी जो मशीन होगी ये ऑफ़ हो जाएगी। ये देखना ऐसे देखो ऑफ़ हो जा रही है, यानी कि पूरी फुल शॉर्ट होने के कारण से हमारी मशीन जो है यहाँ तक ऑफ़ हो जा रही है। तो हमने माइनस और प्लस दोनों साइड हमने कस लिया हुआ है, और फिर से हम पावर देते हैं मशीन को। तो देखो हमारी मशीन अब ऑन हो गई, अच्छे रूप से पावर भी आ चुका है। तो जैसे इस वाले ट्रांजिस्टर को हिस्से को अलग करोगे तो फिर आपकी ट्रांजिस्टर चेंज हो पाएगी। ट्रांजिस्टर का नंबर बात करूँ तो 3773 इसकी ट्रांजिस्टर लगती है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग टाइप होती है। चलिए मैं थोड़ा सा ट्रांजिस्टर के बारे में आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ कि आपको ट्रांजिस्टर किस ढंग की आती है इसका। सो
इसकी जो ओरिजिनल ट्रांजिस्टर होगी आपको कुछ इस ढंग से आएगा। 3773 के नाम से ये वाली ट्रांजिस्टर आपकी आ जाती है, जो कि मार्केट में ऑलरेडी आपका 200 के आसपास मिल जाती है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग टाइप होती है। आप लोकल भी डाल सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। देखिए ट्रांजिस्टर को चेंज करने के लिए ये वाली जो ब्लैक वाली जो पट्टी लगाई गई है, ये वाली ब्लैक वाली पट्टी को ओपन करना होगा। जैसे ही आप इसको ओपन करोगे तो फिर आपकी ये वाली जो जोन होगी ये आपकी अलग हो जाएगी। प्लस वाली जोन आपकी अलग हो गई है, ऐसा देखो। तो हमारी प्लस वाली जोन में ही जो आपका ट्रांजिस्टर जो इसका ख़राब है, हमको 2 ट्रांजिस्टर इसका चेंज करना है। तो ऐसे देखो हमने इसका प्लेट अलग कर रखा है, ये वाली प्लेट अलग हो गई। तो हम आसानी पूर्वक ऐसे देखो ओपन कर लेंगे ये वाली। तो हमारी एक ये वाली 2 नंबर का ख़राब, सॉरी एक आपका लास्ट का ख़राब हुआ है और इसके बाद एक 2 नंबर का ख़राब हुआ है, नीचे से 2 नंबर और एक फर्स्ट नंबर। तो ये ट्रांजिस्टर हमारी जैसे देख सकते हो आप 3773 ओरिजिनल जो ट्रांजिस्टर जो कंपनी लगा के देती है वही है, सेम टू यू। और ये मेरा भी ये जो ट्रांजिस्टर है ये आपका ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है, जैसे आप देख सकते हो 3773। दोनों की दोनों बनावट आपका सेम होगा, कोई भी डिफरेंस इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये थोड़ी सी ट्रांजिस्टर आपको महंगी टाइप आती है, लेकिन ज़्यादा दिनों तक लॉन्ग लास्टिंग करती है। उसके नीचे आप ट्रांजिस्टर के नीचे एक आपको रेपर लगा करके कंपनी भी देती है, क्योंकि आपका संपर्क ट्रांजिस्टर से बॉडी में नहीं होना चाहिए। तो जैसे कि आपने देखा हमने 2 ट्रांजिस्टर इसका चेंज कर लिया हुआ है, ऐसे देखो इसका भी कनेक्शन कर लिया और रेजिस्टेंस के साथ इसका भी कनेक्शन और इसका भी कनेक्शन, दोनों का दोनों फाइनल हो चुका है। हमारे पास ऑलरेडी पुराने वाले ट्रांजिस्टर थे जो कि हमने लगा टेस्ट किए हुए थे, वही ट्रांजिस्टर हमने इसमें 2 डाले हुए हैं। और ये वाली जो 2 पुराने वाली ट्रांजिस्टर हमने इसमें निकाल रखे हैं, आप देख सकते हो दोनों के दोनों का ट्रांजिस्टर ये डेड हो गई है। चलिए इसको थोड़ा सा रीड लेकर के मैं आपको दिखा देने का प्रयास करता हूँ कि आखिरकार ये ट्रांजिस्टर कैसे डेड हुई है। तो एक इसका पॉइंट ये जो बॉडी होता है, ये इसका भी एक पॉइंट ये भी होता है और दूसरा पॉइंट यहाँ से देखो तो ये भी शॉर्ट है और इससे शॉर्ट नहीं है। एक लेग से शॉर्ट है, एक लेग से नहीं है। उसके बाद में यहाँ से देखो इससे भी लेग शॉर्ट है और इससे लेग शॉर्ट नहीं है। इससे लेग, इस लेग से शॉर्ट है, इस लेग से शॉर्ट नहीं है, जिसके कारण से ये दोनों के दोनों ट्रांजिस्टर हमारी डेड हो गई है। चलिए अब ऐसा ही इसको फिर से फिटिंग कर लेने से पहले, ऐसे देखो फिटिंग कर लेने से पहले मैं थोड़ा सा इसका ऑडियो टेस्ट लेने का प्रयास करूँगा। देखो फिटिंग करने के बाद अब थोड़ा सा हम इसका ऑडियो टेस्ट लेंगे, क्योंकि ऑडियो टेस्ट अगर आपकी क्लीन आती है, वॉइस आपकी क्लीन आती है तो फिर आपकी एम्पलीफायर सही है। क्लीन नहीं आती है तो फिर आपकी वॉइस में प्रॉब्लम हो सकता है। तो जैसा कि आपने सुना इसका ऑडियो टेस्ट कितना क्लीन आ रहा था, पूरा का पूरा हमने मशीन रिपेयर कर लिया हुआ है। तो ये छोटी सी नॉलेज, अगर आपके एम्पलीफायर के साथ इस तरह की शॉर्टिंग की प्रॉब्लम होती है तो आप आसानी से चेक करके आसानी से बना भी सकते हो। ये छोटी सी नॉलेज आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। मिलते हैं नए वीडियो में, आपका भाई प्रिंस। जय श्री राम।